हे गाइस, वेलकम टू एमीज़ किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं केरला स्टाइल चिकन करी। सो लेट्स गो थ्रू द इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी सब कुछ चॉपिंग कटिंग जो भी करना था वो मैंने प्रिपेयर कर लिया है। यहाँ मैंने 2 बड़े अनियंस लिया है, 2 बड़े टमाटर लिया है, होल स्पाइसेस लिया है, कोरिएंडर, करी लीव्स एंड ग्रीन चिलीज़ लिया है। और यहाँ पे मैंने हाफ kg चिकन लिया है। अब हम तेल में होल स्पाइसेस डालेंगे जो कि है तेज़पत्ता, ज़ीरा, लौंग, काली मिरी, हरी इलायची। इसे थोड़ा रोस्ट करने के बाद हम इसमें डालेंगे स्लाइस्ड अनियंस। वी विल सॉटे दिस टिल इट टर्न्स गोल्डन ब्राउन। नाउ इट इज़ नाइसली टर्न स्लाइड गोल्डन ब्राउन। नाउ वी विल ऐड जिंजर गार्लिक पेस्ट and saute for a few seconds. Nice ginger garlic aroma is coming. See, now oil is also releasing nicely. Add some chopped tomatoes. अब हम डालेंगे थोड़ा सा नमक. You can add as per your taste. And again saute it for a few seconds. हमें अच्छे से मैश करना है टमेटोज़ को कि इसका ग्रेवी अच्छा बने। टमाटर भी अच्छे से मैश हो चुका है, ऑयल भी अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। नाउ वी विल ऐड सम ड्राई स्पाइसेस, सम रेड चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर एंड कोरिएंडर पाउडर। लेट्स गिव अ मिक्स। Now we will add some cumin powder. Now again saute it for 2 to 3 minutes. Let the masala cook nicely. Add little water to it to avoid burning. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे फ्रेश करी लीव्स। ये ग्रेवी में सबसे इम्पॉर्टेंट है जिससे ये केरला स्टाइल बोला जाता है और जो फ्लेवर उठकर आता है वो करी लीफ से ही आता है। अब हमारा मसाला थोड़ा कुक हो चुका है। नाउ वी विल ऐड अ चिकन। मैंने यहाँ पे बोनलेस चिकन लिया है, आप विद बोन भी ले सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि ये चिकन अच्छे से कुक हो सके। अब हमें इसे 10 से 15 मिनट तक कुक करने छोड़ देना है। आप देख सकते हैं ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। अब हमें इसमें ऐड करना है गरम मसाला पाउडर और कुछ स्लिट की हुई ग्रीन चिलीज़ डाल देंगे और इसे अच्छे से स्टर कर लेंगे। अब मैं इसमें और करी लीव्स ऐड करूँगी ताकि कि इसका जो फ्लेवर है करी लीव्स का वो और अच्छे से इन्हांस हो सके। अब हम लास्ट में ऐड करेंगे कोकोनट मिल्क। ये मेरा फ्रीज़ किया हुआ कोकोनट क्रीम है, आप फ्रेश कोकोनट क्रीम भी डाल सकते हैं। अब मैंने इसमें ऐड किया है फ्रेश कोरिएंडर। अब मैं इसमें लिड लगा के 4 से 5 मिनट के लिए इसे कुक करने छोड़ दूंगी। वाओ, नाइसली कुक्ड। सी, अभी हमारा ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो चुका है, मतलब ग्रेवी जो है रेडी हो चुका है। Now let's turn off the flame and it is ready to serve. आप इसे पराठे के साथ भी खा सकते हैं, राइस के भी साथ खा सकते हैं, जैसे आपको पसंद है आप इसे खा सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी एंड इफ़ यू वांट टू वॉच मोर वीडियोस लाइक दिस सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड डू लाइक, शेयर एंड कमेंट। थैंक्स फॉर वॉचिंग।